ये ईगल का बच्चा गलती से अपने घोंसले से नीचे गिर जाता है और ये लोमड़ी के लिए अब किसी दावत से कम नहीं। लेकिन ये बच्चा अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश में लगा रहता है। जब फादर ईगल बच्चे को अपने घोंसले में नहीं देखता तो वो उसे ढूंढने के लिए निकल जाता है और उसे दिखाई देता है कि लोमड़ी उसके बच्चे को मारने की कोशिश में लगी है। लेकिन जैसे ही लोमड़ी ईगल को देखती है तो वो वहाँ से भागने की कोशिश करने लगती है। लेकिन ईगल की नजर से बच पाना लोमड़ी के लिए भी नामुमकिन जैसा है। फादर ईगल 320 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से इस पर ऐसा हमला करता है कि ये वहीं पर गिर जाती है। लेकिन लोमड़ी भी बराबर हमला करने की कोशिश में लगी रहती है। लेकिन फादर ईगल के सामने इसकी एक भी होशियारी नहीं चलेगी। ये फिर से वहाँ से भागने की कोशिश करती है। लेकिन दोबारा जब ईगल अटैक करता है तो सीधा इसे पानी के अंदर डुबा देता है और वहीं डुबाकर इसे जान से मार देता है और अपने बच्चे के लिए शिकारी को शिकार बनाकर ले आता है।